हे गाइस, मेरा भी नवीन आप देखिए नवीन टेक्निकल जोन। तो गाइस आज हम बात करेंगे Realme GT2 के बारे में। गाइस आज का हमारा टॉपिक है हाउ टू चेंज नोटिफिकेशन साउंड। तो गाइस अगर आप अपने फोन में नोटिफिकेशन साउंड को चेंज करना चाहते तो गाइस यह वीडियो को आखिरी तक देखिए एंड समझिए। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो गाइस बिना नहीं उसका यह वीडियो स्टार्ट करते तो आप अपने फोन में देखिए डिफ़ॉल्ट सेटिंग्स ओपन कर लीजिएगा। एंड यहाँ पे आपको सेटिंग्स में देखिए कुछ इस प्रकार का इंटरफेस शो करता है। तो यहाँ पे आप नीचे आके देखिए साउंड एंड वाइब्रेशन सेटिंग्स पे। एंड यहाँ पे आपको नीचे में देखिए नोटिफिकेशन साउंड पे क्लिक कीजिएगा। तो यहाँ पे आपको नीचे में देखिए एलर टोन्स में आपको कुछ टोन दिया थी। तो यहाँ से आप देखिए कोई भी एक टोन को सिलेक्ट कर लीजिएगा तो आपके फ़ोन में नोटिफिकेशन साउंड चेंज हो जाएगा। तो इस टाइप पे देखिए आप अपने फ़ोन में नोटिफिकेशन साउंड को चेंज कर सकते। तो गाइस यह था आज का हमारा टॉपिक। उम्मीद है कि सबको वीडियो पसंद होगी। आज के बस इतना ही। थैंक यू।